तो दोस्तों वीडियो में मैंने काम को यहीं तक छोड़ा था, तो काम यहीं से शुरू करें। इसमें वाकई मैंने काम क्या किया है तो आइए आपको दिखाते। पहले वोल्टेज दिखाते हैं, काम होने के बाद में वोल्टेज आपको दिखाएं क्या वोल्टेज आ रहे हैं दोनों 6 नंबर पिन पे और 14 नंबर पिन पे। वायरिंग मुझे डाउट था तो मैं इसका कल्स्टर मीटर खोल लेता हूँ, इसका डैशबोर्ड बाहर करता हूँ। वायरिंग पे संदेह था तो सारा इसका परिवार मैंने अलग कर दिया है और ये कुछ इस तरह से है। और इसकी शॉर्टिंग जो हुई थी ये हेडलाइट के जो स्विच है, कॉम्बिनेशन स्विच, यहाँ से प्रॉब्लम शुरू हुई थी और इसकी वायरिंग तो यहाँ पे जली हुई, जैसे मैंने पहले बता चुका हूँ। साथ में इसकी वायरिंग यहाँ मेल्ट हुई दिख रही है, यहाँ पे दिखेंगे ये वायर आपस में मेल्ट हो चुके हैं। अब ये कहाँ तक गया इसको पूरा देखना पड़ेगा। और मुझे कोई फॉल्ट तो मिला नहीं, लेकिन मैं यहाँ पर जब नीचे की ये हार्नेस खोला हूँ तो यहाँ पर देखेंगे जगह जगह से वायर ये आपस में मेल्ट हुआ है। यहाँ पे ये थोड़ा सा दिख रहा है, यही वायर पकड़ के थोड़ा इधर आ जाएंगे, यहाँ पे देखेंगे ये, ठीक है। ये जो शॉर्टिंग वहाँ कॉम्बिनेशन स्विच पे दिखी है वो कॉम्बिनेशन स्विच से हो करके, क्योंकि लाइट कनेक्शन ये भी है, लाइट कनेक्शन इंडिकेटर और बैक लाइट ये सारी चीज़ें यहाँ आती है। यही कनेक्शन आकर के ये दूसरे वायर को भी आपस में मेल्ट कर दिया, जिससे कि इसका ECM स्कैन नहीं हो रहा और गाड़ी ठीक तरीके से चल नहीं रही है। गाड़ी बार बार बंद पड़ जा रही है। जैसे कस्टमर कहना है कि ये 2 किलोमीटर में कम से कम 6 से 7 बार ये बंद होती है, ठीक है। तो अभी दोपहर के बज गए हैं 1:30 और मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। इस गाड़ी की कंडीशन क्या बन चुकी है आप देख सकते हैं, बिल्कुल नई गाड़ी है, 2024 का मॉडल है। और ये फॉल्ट कहाँ से कहाँ तक पहुँचा, कहीं भी इसकी वायरिंग कहीं से फ्रेश नहीं दिख रही। तो आपको दिखाते हैं एक एक वायर इतनी जगह से इस जॉइंट हुआ है, आपस में मेल्ट हुआ है, जिसकी कल्पना आप नहीं कर सकते, ठीक है। ये जगह जगह बीच बीच में ऐसे वायर इसमें डैमेज हुए हैं। इस वायरिंग में सबसे जो मुझे गलत बात इसमें लगी है, कहीं पर इसमें मेल फीमेल कनेक्टर नहीं दिया गया है कि इसकी वायरिंग की आप 2 जगह या 3 जगह सब इसका फोल्ड अलग अलग रखा गया हो। ये पूरा एक बार में पूरी वायरिंग आगे से पीछे तक पूरी कंप्लीट आती है, बीच में कहीं से कोई जॉइंट नहीं है जहाँ से आप वायरिंग अलग कर सकते हैं। अब इसकी वायरिंग जो यहाँ से जहाँ तक जली है आप देखेंगे तो ये जो सफ़ेद वाला पेस्ट डाला गया है, ये काफ़ी लोग पूछते हैं ना ये किस लिए होता है। इसलिए होता है कि इस वायरिंग को देखेंगे तो ये पीछे से लेकर के, मतलब पीछे से टैंक मोटर से लेकर के वायरिंग यहाँ तक जलती हुई चली आई है। पूरी ये ब्लास्ट हो गई, वायरिंग यहाँ तक आई है। यहाँ पे देखेंगे ये यहाँ तक आई है, यहाँ तक इसका हीट हुआ। लेकिन ये जहाँ से पेस्ट शुरू हुआ है उसके बाद से इसकी वायरिंग कहीं से डैमेज नहीं है, ठीक है। तो ये पेस्ट का काम मेरे ख्याल से यही है कि ये जहाँ पे मूव होता है स्पेशली वहाँ पे यूज़ करा जाता है। साथ में ये जो मेल्ट होती है वायर हीट होकर के, शॉर्ट होकर के, उससे भी ये बचाता है। तो कहीं ना कहीं इसका एक पॉजिटिव रोल है, जिससे इसकी वायरिंग जलने से बची इसके आगे, नहीं तो ये पूरी वायरिंग अंदर तक जल जाती है। पिन नंबर 14 और पिन नंबर 6 पे देखना चाहिए कैन हाई कैन लो पे कितनी सप्लाई आ रही है। ये थी इसकी वायरिंग फॉल्ट थी, मैंने दिखाया था। मीटर अभी बिल्कुल इसका ब्लिंक कर रहा था, बहुत ज़्यादा जंप कर रहा था, अभी नॉर्मल है, ठीक है। और उसके बाद इसकी वायरिंग मैंने कंप्लीट कर, जैसे कि आप देख रहे हो सारा कुछ में अभी निकला हुआ है और फिटिंग कंप्लीट में वायरिंग कंप्लीट करी है। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो 1 2 3 4 5 6 पिन नंबर 6, ठीक है। पिन नंबर 6 पे 3.16 वोल्ट, मतलब ये वोल्टेज प्रॉपर आ चुका है। इसके जस्ट अपोजिट देखेंगे यहाँ पे 14 नंबर पे 1.83। ये मल्टीमीटर का थोड़ा सा हेरफेर हो सकता है, लेकिन पहले क्या जा रहा था, ये भी 3 वोल्ट के आसपास जा रहा था, ये 2-2.5 वोल्ट के ऊपर जा रहा था पहले वाली वीडियो में। तो ये कहीं ना कहीं अगर कैन वायर का डिस्टर्ब हो रहा है कहीं से, तो ये प्रॉब्लम आती है कि आपका वोल्टेज दोनों सिमिलर हो जाएगा, गाड़ी स्कैन नहीं होगी। तो ये प्रॉब्लम थी गाड़ी में। अभी तो जितनी वीडियो मैंने डाली उसमें आधा अधूरा रहता था, मैंने क्या किया कैसे किया, मैंने रिजल्ट दिखाया ही नहीं, तो मैं इसलिए मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और गाड़ी को स्कैन करके दिखा देते हैं आपको। ये सारे DTC देखेंगे सब मेमोरीज में आ गए, ठीक है। सारे DTC मेमोरीज में आ गए हैं। इसके पहले इसमें जो एक फॉल्ट कोड चल रहा था, हाई स्पीड कैन कम्युनिकेशन बस ऑफ, ये तब चल रहा था जब मैं सप्लाई, ये स्कैन तब होता था जब मैं सप्लाई, ये वाली सप्लाई, ये लाइट कनेक्शन है लेकिन ये सप्लाई इसमें ज्वाइन करता था, तब ये जा करके गाड़ी स्कैन होती थी। अब इसको हम जोड़ दें कि ना जोड़ दें कोई मैटर नहीं, अभी तो अलग कर रखा है, फिलहाल इसको जोड़ देते हैं। नहीं तो कुछ लोग कमेंट कर देंगे इसमें कि भाई आपने तो वायर को डिस्कनेक्ट किया, वायरिंग आपकी कंप्लीट नहीं है। तो वायरिंग मेरी कंप्लीट है और इसको अलग करके मैंने देखा था यहाँ पे। अब दोबारा से फिर मैं बैक जाऊँगा और पेट्रोल, आयरिश, इंजन मैनेजमेंट, रेड DTC, ठीक है। अब इसको मैं क्लियर भी कर देता हूँ, सक्सेड, नो DTC फाउंड। बेटा प्रेस दबा के गाड़ी स्टार्ट कर दो, स्टार्ट करो गाड़ी को।
गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, अभी एक चेक लाइट इसमें है, शायद कोई कपलर अभी बाहर होगा। नहीं, कोई पार्ट कोड नहीं है, नो डीपीसी फाउंड। और ये भाई साहब भी आ गए हैं साथ में, गाड़ी को ट्रायल कर रहे हैं दोनों लोग, हम लोग साथ में, क्योंकि देखेंगे रिजल्ट क्या है। फिलहाल पॉजिटिव रिजल्ट है, किसी प्रकार की कोई चेक लाइट नहीं है और कोई गाड़ी प्रॉब्लम नहीं कर रही। तो दोस्तों ये काम था जो मैंने फाइनल कंप्लीट किया है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, नए प्रॉब्लम, नए सॉल्यूशन के साथ। जय हिंद।